हाय दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज मैं आपको बताऊंगा आप कैसे अपने कॉलर नाम के साथ अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र में जाना होगा या गूगल, आप जो से करें। आपको वहाँ टाइप करना होगा बेस्ट वेप, BESTWAP। बेस्ट वेप पे आप क्लिक कर चुके। सर्च, सबसे पहला जो लिंक आएगा आप उसको क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद कुछ थोड़ी देर बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आने लगेगा। आपको कुछ नहीं करना है, माना आप तुरंत नीचे आ जाएंगे, एकदम नीचे आएंगे। फिर आपको दिखेगा सर्च फाइल योर नेम रिंगटोन। यहाँ पे आपको दिख रहा है योर नेम रिंगटोन, आप इसको क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद एक ऐसा इंटरफेस आ जाएगा बैश स्वैप। फिर आपको हिंदी रिंगटोन विद कॉलर नेम पे क्लिक कर देना है। ध्यान सुनिए, हिंदी रिंगटोन विद कॉलर नेम, दूसरा वाला, आप उस पर क्लिक कर देंगे। फिर आपके बाद मेरा नाम है दिवाकर, DIWAKER, और मैं अपने फ्रेंड का नाम अनुज डाल दे रहा हूँ। और मुझे कुछ भी मतलब जैसे आपको जो पसंद है इन्हीं में से मेरे रश के कमर मुझे अच्छा लग रहा है, आप फिर उसके नीचे क्लिक हियर पे करेंगे। फिर उसके बाद आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस आएगा डाउनलोड दिवाकर कॉलर रिंगटोन विद मिक्स ऑडियो, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर ओके कर देंगे आप, तो आपके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आने लगेगा, डाउनलोडिंग हो जाएगा। फिर आपको मिनिमाइज करके आपको अपने कॉलिंग में जाना है। फिर आप जैसे जो कांटेक्ट है आप उसको ढूंढना है। जैसे मुझे अपने कांटेक्ट को ढूंढना होगा, तो मैं सबसे पहले मैं कांटेक्ट को अपने ढूंढ लेता हूँ। ये देखिए, ये मुझे मेरा कांटेक्ट मिल चुका। अब मुझे इस पे रिंगटोन सेट करना है। मेरा रिंगटोन हो चुका है। मेरा रिंगटोन सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुका है। फिर मैं इसको क्लिक कर दूंगा। सॉरी, यहाँ पे थोड़ा बहुत। फिर आप उसको चूज़ कर लेंगे। फिर अगर जैसे मेरे पे उसका फ़ोन आएगा तो बजेगा रिंगटोन, जिससे मुझे पता चलेगा क्या। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा। और अगर आपको ऐसी रोज़ इंटरेस्टिंग वीडियो डालनी होगी तो फिर कमेंट में लिखिएगा इंटरेस्टिंग, मैं आपके कमेंट को पढ़ के, अगर आपको चाहिए कुछ गेम से संबंधित मैं वीडियो डालूँ, फ्री फायर के संबंधित, तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। अपना गरेना का लिंक दे दूंगा, आप उसे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपका चीज़ कुछ जानना हुआ, MI की मोबाइल के बारे में आपको कुछ जानना हुआ, जैसे फेसबुक, वीगो आईडी, ये सब के बारे में, गूगल ओपन रिवार्ड से सब इत्यादि आपको जानने के लिए सीधा आप मुझसे संपर्क करें, मैं आपको सब कुछ बता दूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब, लाइक जरूर करिएगा। धन्यवाद।